सर्दी खांसी कफ का प्राथमिक उपचार। 1 गिलास पानी में 1 से 2 लवंग डालें। 6 से 8 घंटे पानी में रहने दें। 8 घंटे बाद पानी को उबालें, ठंडा होने दें। सिप सिप करके पी लें। लवंग का पानी खाली पेट पिए। यह पानी पीने के बाद 2 घंटे कुछ भी नहीं खाएं। दूसरा प्रयोग, 1 से 2 लवंग मुंह में 5 मिनट रखें। 20 से 50 बार चबाएं। ऊपर से आधा गिलास गर्म पानी पी लें।